वेलकम टू माय चैनल। आपण माने जदि मो चैनल नुआ अच्छा प्लीज सब्सक्राइब करनियंतु आ तार बेल आइकन टी मध्य क्लिक करनियंतु ताकि आपनको नुआ नुआ वीडियो सब नोटिफिकेशन मिल जिवो। चलंतु आमे वीडियो स्टार्ट करिबा। आज मोर गोटे इच्छा हला कोन पई के जानि मु जानेनी, शायद मो बोधे मो हेयर वॉश करछि बोली मोर इच्छा हला। तो ड्रायर विषय आपन किसी जानवा तो ड्रायरटा आमर कौन माने हेयर कौन टा डैमेज करे आमर बेनिफिट्स कौन करे से विषय आम जाना। ताहले आमे वीडियोस तो देखा सॉरी आपण मैंने देखिए आपण मैंने जानवे। तथापि आगर मु कही नौ कि आपण जेकोसी वीडियो सब मोर अपलोड होची आपण जदि ताकू पुणी थे आउ थे कहीदे मोर जो वीडियो सब अपलोड होची जदि आपको भल लगुच प्लीज टू सब्सक्राइब माय चैनल एंड बेल आइकन को क्लिक कले आपको नेक्स्ट सब वीडियो मिल जाव। आपण मैंने वीडियोस जिते परिमाण में देखिए और सब्सक्राइब करेंगे मत से परिमाण इच्छा हे आहरी नुआ नुआ सब वीडियो करके आपण मान पाखक नहीं आसवाई। ताहले चलतु स्टार्ट करवा आमर वीडियोटी कौन रही आमर ड्रायर ऊपर। फास्ट कथा हूँ कि प्राय झील मैंने कौन करते हठात किना जो बड़े मुंडा सफा करनी हेयर वॉश करनी से कौन करती सडन कौन करती ड्रायर अप्लाई करनी ताकि जो हेयर रे जो सब वाटर लगी सेगुड़ा सब डिस्चार्ज करने तो सेटा ठीक। बट आम कौन करूँ देखो मुझे आपको देखा मो पाखे गोटे ड्रायर अच्छे तो मुझे देखा देखो ये चलला मोर भी टिके ओदा अच्छे चुटी तो मु देखा आम जब ड्रायरटा को दूर खाई देखो दूर आम जब ड्रायरटा को दूर कौन करवा ड्राए मारिया चेष्टा करवा यूज करवा ड्राए मारिया चेष्टा करवा आमर हेयरटा को ताहले कौन हम ना पानी तो झड़ी आम चुटी उपर किसी इफेक्ट पकईबनी। किसी लोग कौन करते जल्दी जल्दी चुटी सुखापी ड्रायरटा को पूरा एमती माने चुटी पूरा आमर रूट रे हेयर रूट रे से कौन करते पूरा टच कला भाया माने सुखेबा चेष्टा करते ताकि जल्दी सुखीज जल्दी माने तांकर टाइम आउट हो सब झमेल तो ये कौन हम ना आम रूट रे बाजिले से जो गरम पवनटा ड्रायर रु आसटा आम रूट रे बाजिले हेयर रूट रे सेटा कौन हम हेयरटा को व्हाइट करनब। एमती कि मोर भी जोड़े तीन खंडे होगला जो मुझे तार ठीक से यूज जान नी तापर जो यूज जानली मुझे कौन कली जो मुंडटा सफा करे कौन करे बहुत डिस्टेंस रे देखो केते डिस्टेंस अच्छे मोर बहुत डिस्टेंस रे बहुत डिस्टेंस रे कौन कली मो हेयरटा को ड्राई करने चेष्टा कली ताकि माने रूट रे जमती तार जो हॉट एयरटा जमती न आस बाजिले कौन हम ना आमर चुटीटा उपुड़ा स्टार्ट हो फास्ट कथा। सेकेंड कथा हूँ आमर व्हाइट हो। थर्ड कथा हूँ कि आमर बहुत माने स्लिम ट्रिम हो आम हेयरटा। तो आमर ड्रायरटा को यूज करने समय आम एक्चुअली आपड़ देखिपारे आपण पाखे जदि किसी बुक अच्छी सौंदर्य को लेकिन तादेर अच्छी तापर आम साइंटिफिक कज भी यहाँ कि आम नेचुराली आम जिते पारिबा जदि सुखाई पारिबा आमर चुटीटा को ताहले आमर सेटा मध्य बेनिफिट। आम व्यस्तबहुल जीवन में आम ड्रायर यूज करछे ड्रायर यूज कले भी किसी खराब नहीं किंतु ताको बहुत डिस्टेंस रे सुखेबार अच्छे आमर हेयरटा को जदि आम ताको पाखापाखि एमती कर सुखेबा सेटा कौन हम ना आमर हेयर डैमेज करिबारे बहुत हेल्प करिवो। तेणु आम केबे भी चाहबानी आमर हेयरटा डैमेज हो बोली। तापर आम किसी जन कौन करते सडन कि चुटीटा को झाड़ी दियंती टावेल हो कि कौन हो एमती झाड़ी दियंती झाड़ी देले किसी प्रॉब्लम नहीं किंतु गोटे मात्र प्रॉब्लम अच्छे आमर जो आम ड्राई करुचे से आम हेयरटा बहुत सॉफ्ट रोचे माने आम रूट सहित बहुत सॉफ्ट रोचे आम तो झाड़ी दौचे अधिक मात्रा चुटी कौन कर झड़ी जाऊँगी। तेणु आम ड्रायर यूज कला किछि समय पर नुहे बहुत समय पर चुटीटा को भलसे पोछी देवा दरकार। तापर ड्रायर
ड्रायरटा डिस्टेंस रे मेंटेन करवा दरकार ताकि नुहे कि पाखे पूरा पाखे रही तो आपको कहली कौन सब प्रॉब्लम हम तापर आउ गोटे जिनस हो कि आम जदि ड्रायर यूज करुचे सडन आम ऑयल यूज करवानी हेयर रे कहीं आम जब ऑयल यूज कर दौचे से कौन कर रफ हो जाऊँगी आपण हेयरटा प्रथम तो बहुत ऑयली देखा भल देखा तापर दिने 2 दिन पर से रफ लगे आपड़ एमती एमती देखिए से बहुत रफ लगे तो ड्रायर कर 24 आवर पर आपड़ कौन करेंगे आपण तेल यूज करेंगे जेकोसी तेल आपणकर फेवरेट आपको जोटा सूट करुच्ची आप यूज करेंगे और जिते मात्रा चाहिए ड्रायर को अवॉइड करने कहीं ड्रायर आम शरीर कि आम चुट्टी जमा भी माने हितकारक नुहे तेणु प्लीज आपण मानक जदि मो वीडियो भल लगिला ताहले आपण लाइक करि पारंते शेयर करि पारंते और सब्सक्राइब करि पारंते आ मु भी आपन को वर्तमान देखैबी मु मोर ए जो ओडा अछि चुटी तो मु केमते करिके ना मो चुटी को सुखौछि ओके आपण देखो फास्ट मु कौन करे मोर जो लास्ट हेयर गुड़ा अच्छे से फास्ट डिस्टेंस देखो मुझे सुखाइवाई चेष्टा करें जमा रूट को नवा चेष्टा करें आपंकर जो बड़का चुटी गुड़ाक रोचे से ही केवल सुखाइवाई चेष्टा करें वर्तमान मो चुटी सुखी जाइए आपण मैंने देखिपे मोर एत मात्रा भी ओदा नाला चुटी तो जी मात्रा ओदा था संपूर्ण भाव में मोर वर्तमान चुटी सुखी जाइए आउ जी परिमाण रही रूट रे आमर वाटर रही टिके टिके ओदालिया लगुचे सहीटा मुझे कौन करी फैन पवन ने मुझे आराम से सुखे पारि कहीं फैन पवनटा नेचुरल नहेले भी सहीटा आमर किसी भी इफेक्ट पकाएनी आम हेयर रे तो आपण मैंने तो देखले मो वीडियो आपण मानू केमती लगुच आपण मानू जदि मो वीडियो भल लगिला प्लीज टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल।